एम्बुलेंस में मरीज़ है, साइड उसको मिल नहीं रही है। तो मन में मेरे एक ही सवाल है, और सुनाइए दोस्तों क्या हाल है। सो गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी लोगों के। आई होप सो कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया हूँ। और अभी मैं जा रहा हूँ अपने ऑफिस की तरफ, यानी कि नोएडा। और फ़िलहाल हूँ मैं NH24 पे। तो ये अपना NH24 और ये मैंने NH24 पे एंट्री ले ली है। ओह माय गॉड, आज लग रहा है ट्रैफिक से सामना होने वाला है, क्योंकि जब भी मैं NH24 पे आता हूँ इस जगह ट्रैफिक नहीं होता है, बट आज यहाँ पे ट्रैफिक है। क्यों है? पुलिस वाले जो लोग साइड में रुके हुए हैं उनसे पूछताछ कर रहे हैं। क्या पूछताछ कर रहे हैं मुझे नहीं पता। और मैंने भी फ्यूल टैंक फुल कराया है और ट्रिप मीटर ज़ीरो कर दिया था। 1.6 किलोमीटर के अकॉर्डिंग जो एवरेज फ्यूल कंजम्पशन आ रहा है अभी 21 के MPL का आ रहा है। तो अभी जब थोड़ा और चल जाएगी तो उसके बाद एक्चुअल फ्यूल कंजम्पशन आएगा। और 5th गियर पे बाइक अभी चल रही है, गलती से 6 डाल गया था, मैंने हटा दिया, क्योंकि अब 70-80 की स्पीड में 6th गियर पे चलाना भी तो अच्छी बात नहीं है ना। 6th गियर बना ही है आपका दौड़ाने के लिए। 11 बजे आज निकला हूँ घर से, तो आई होप सो कि 5 या 10 मिनट लेट हो जाऊँगा ऑफिस के लिए, अगर मैं भगाता नहीं हूँ तो। एंड अगर साइड मिलती रहेगी तो कोई इशू नहीं है, मतलब 60-70 की स्पीड भी मिलती रहेगी तो कोई दिक्कत नहीं है। और काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक है यार आज। तो दोस्तों कैसा लग रहा है आपको मेरे डोमिनार वाले वीडियोस देख के, ये बता दो एक बार कमेंट सेक्शन में। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको अच्छा लग रहा है। मेरे पास बहुत सारे फीडबैक्स आए हुए हैं इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप पे। जो लोगों के पास मेरा नंबर है वो मुझे व्हाट्सएप पे बोल रहे हैं कि आप अच्छा कंटेंट बना रहे हो, और जिन पे नंबर नहीं है वो इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर रहे हैं। बट लेकिन हाँ, मज़ा आ रहा है और मुझे एक मोटिवेशन मिलती जा रही है कि बस मोहित अब और कर लो और कर लो और कर लो। तो बस यही है, मन रुकने का नहीं है। कल मैंने व्लॉग शूट नहीं करा था, पर एम्बुलेंस में मरीज़ है, साइड उसको मिल नहीं रही है। ये बाइक वाला एम्बुलेंस को साइड नहीं दे रहा था यार। जो फॉरेन कंट्रीज़ में एम्बुलेंस का जब आती है तो जितने भी व्हीकल्स होते हैं सारे राइट और लेफ़्ट में हो जाते हैं और एम्बुलेंस 20 से स्पीड में निकलती चली जाती है। ऐसी प्रैक्टिस इंडिया में भी फॉलो होनी चाहिए, बट क्या करें, यहाँ बहुत मुश्किल है ये प्रैक्टिस फॉलो करना। यहाँ के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस ऐसे हैं कि नहीं हो सकता। और हाईवे पे, क्योंकि देखो जब तक इनलेन ड्राइविंग नहीं आती इंडिया में, जब तक सारे लोग इनलेन ड्राइविंग में नहीं आ जाते तब तक ये पॉसिबल नहीं हो सकता। और इनलेन ड्राइविंग इंडिया में तो वो तो शायद ही है कि कभी आ पाए। जिस हिसाब का ट्रैफिक यहाँ पे है, जिस हिसाब से लोगों को प्रैक्टिस है गाड़ी चलाने की, तो ये बहुत मुश्किल लगता है। ओह माय गॉड, 30 के MPL का एवरेज दे रही है। अगर मैं 50 चलाऊँगा तो 30 का एवरेज आएगा। सो आई एम शॉक्ड कि सिटी में 30 का एवरेज निकाल रही है डोमिनार। पर देखो, अगर आप डोमिनार को भी 70-80 चलाते हो ना, तो ये इतना एवरेज दे देगी कि आप ईज़िली इसको अफोर्ड कर सकते हो। मतलब आपको परेशानी नहीं होगी, क्योंकि देखो FZ में भी 38 का एवरेज आता था, अभी इसमें 31 का आ रहा है। ठीक है, आगे अगर थोड़ा और सही से चलाएंगे तो हो सकता है 32 का आ जाए। तो 5-6 किलोमीटर कम हो गया 400 cc में, तो ऐसा कोई बड़ा इश्यू नहीं है। बट हाँ, 40 से सीधा 20 पे आना, दैट्स अ बिग इशू। मतलब जहाँ 1000 का खर्चा होता था वहाँ 2000 का खर्चा होगा, तो ये प्रॉब्लम है। अब जो वृंदावन वाली राइड पे जो मेरा एवरेज आया था 25, उसका रीज़न ये भी हो सकता है कि मैंने गाड़ी को बहुत भगाया था, कभी 160 कभी 170। और जो मेरा एवरेज स्पीड था, जो जिस पे मैं मतलब रेगुलर चल रहा था, वो 120 था। मतलब 120 तो मैं चल ही रहा था नॉर्मली, 120-130 नॉर्मल चल रहा था। तो हो सकता है इसलिए उसका एवरेज कम आया, 25 का एवरेज आया। बट ठीक है यार, ये इतना चलता है। अगर आप एक 400 cc बाइक का एवरेज 30 निकाल रहे हो तो क्या बुराई है। वैसे GoPro में मेरे जो एक क्लिप बनता है वो 17 मिनट 38 सेकंड का बनता है। कई बार ये होता है कि एक ही क्लिप में घर से लेके ऑफिस की पार्किंग तक का वीडियो रिकॉर्ड हो जाता है, कई बार वो 2 पार्ट में होता है। तो आज ऐसा लग रहा है कि 2 पार्ट बनने वाले हैं।
ओ माय गॉड, उससे ब्रेक ही नहीं लगा बाइक वाले से। पता नहीं भाई, बाइक वाले लोग ब्रेक नहीं लगा पाते हैं कई बार, मुझे उसका रीज़न नहीं पता। एकदम एक्टिव नहीं रहते हैं, जिसकी वजह से ये हो जाता है। मेरी FZ आज तक किसी को भी, उसका फ्रंट टायर किसी को भी टच नहीं हुआ, किसी भी गाड़ी में मैंने आज तक टक्कर नहीं मारी। मतलब वैसे तो कोई एक्सीडेंट हुआ ही नहीं है। टक्कर से मेरा मतलब है कि कभी भी जैसे ट्रैफिक में चल रहे हैं, अचानक से आगे वाली गाड़ी ने ब्रेक लिया और हमने भी तुरंत ब्रेक नहीं दबा पाया, मतलब ये सीन मेरी FZ के साथ कभी भी नहीं हुआ। और टच वुड मेरी डोमिनार के साथ भी ऐसा कभी ना हो। तो यार दोस्तों, मैं इसको डोमिनार बोलता हूँ, आपको कैसा लगता है? आई होप सो कि आपको अच्छा नहीं लगता होगा, है ना। तो प्लीज़ कोई नाम सजेस्ट करो मेरे को कि हमें इसको क्या नाम देना चाहिए। जितने भी नाम मेरे कमेंट्स में आएंगे उन नाम का एक पोल रखेंगे हम अपनी कम्युनिटी टैब पे, फिर उस पर जितने भी वोट आएंगे, जो सबसे ज़्यादा वोट वाला नाम होगा, फिर मैं उसको यूज़ कर लूँगा। बाकी एक मैं अपना इसको प्यारा नाम भी दूँगा, जिसके लिए मैं भी सोच रहा हूँ कि क्या नाम देना चाहिए। बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है दोस्तों, क्या कर सकते हैं। चलो ट्रैफिक क्रॉस करके मिलते हैं आपसे। ओके सो फ्रेंड्स, रोड इज़ अबाउट टू एंड एंड द फेवरेट रोड इज़ अबाउट टू स्टार्ट। आई होप सो कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वैसे आप मेरे ख्याल से थोड़ा थोड़ा बोर से होने लगे होगे ना, सेम रूट को बार बार देख के, है ना। अब क्या करें, ज़िंदगी यही है, मंडे टू फ्राइडे का लाइफ ही यही है अपना तो करना पड़ेगा। और फिर कैमरा लेके कहाँ जाओ, रात में निकलते हैं तो फिर रात में अंधेरा हो जाता है। अभी दिन में क्या है, अपन थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं आपके साथ, तो बस यही सीन है। वैसे आई होप सो कि आपको मेरी मेहनत और लगन अच्छी लग रही होगी वीडियोस के लिए, जिस हिसाब से मैं आजकल काम कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत मेहनत पड़ जाती है। अगर आप एक बार मेरी लाइफ में आके देखोगे कि ऑफिस के बाद काम, खाना पीना, घर का काम, बहुत मेहनत पड़ती है। लेकिन मैं सब कुछ मैनेज करने के लिए तैयार हूँ, अगर आपका प्यार मिलता रहेगा मुझे रेगुलर। बस यही एक बात है जो मन में थी, मैंने आपसे बोल दी। मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ अगर आपका प्यार मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को फिर यहीं पे एंड करते हैं। आई होप सो कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, अच्छा नहीं लगा है तो प्लीज़ हिट द डिसलाइक बटन एज वेल। ओके, ऑल्सो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल। ब्रेकर आ गया। एंड प्लीज़ नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑन कर लेना, सो दैट कि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिलते रहें। एंड अब इस वीडियो को करते हैं हम यहाँ पे क्लोज। तो मेहनत करते रहेंगे हम अपनी पूरी जान से, कृपा बरसाते रहेंगे वो आसमान से। अपना प्यार दिखाते रहना इस चैनल पे दोस्तों, क्योंकि प्यार हम भी आपको करते हैं दिलो जान से। तो इसी अच्छे नोट के साथ करते हैं इस वीडियो को क्लोज। टिल देन साइनिंग ऑफ फॉर नाउ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। कीप लविंग, कीप सपोर्टिंग। बाय बाय, टेक केयर, राइड सेफ। एक राइड हो जाए छोटी सी। Oh my God, मज़ा आ गया। डिस्क्लेमर। देखो दोस्तों, ये जो बाइक है बहुत जल्दी स्पीड पकड़ लेती है, बहुत जल्दी इसकी स्पीड कम भी हो जाती है। तो प्लीज़ जो नॉर्मल बाइक्स हैं ऐसी रोड्स पे मत भगाना। आई नो नॉर्मल बाइक्स भी स्पीड पकड़ लेती हैं, बट होता क्या सीन है कि वो जब तक स्पीड पकड़ती हैं तब तक रोड ख़त्म होने को आ जाता है, और ये स्पीड बहुत जल्दी पकड़ लेती है, बहुत जल्दी रुक जाती है। तो प्लीज़ ऐसा कुछ देखा देखी में मत करना। और अगर आपको लगता है कि मैं भी ऐसा ना करूँ, प्लीज़ कमेंट में बता देना, तो मैं ऐसी कोई हरकत नहीं करता। बस मन हो जाता है थोड़ा सा चलाने का।